दोस्तों वीडियो थोड़ी लेट है। ये खुला है ज़ेप्टो का डिब्बा, होली के समय मिला था हमें ये। देखते इसमें से क्या क्या निकलता है। ये मेरे को दिख रहा है इन्होंने कुछ कार्ड वार्ड सब भेजा। ये कॉफ़ी घटिया इनो पेट में कुछ हो जाए तो ये मलहम लगाने के लिए मुंह पे चपटो। ये भी कुछ है। ये कुछ उपटन दे दिया, होली का रंग छुड़ाओ, से बैंडेड लगाओ। ये क्या रखा है इसमें? अरे शैम्पू, वाह वाह। ये कॉफ़ी, और कॉफ़ी पियो, मसाला डालो और इधर गरम मसाला और डालो, और जब सब हो जाए तो बत्ती जला लो, मेंटोस खा लो।